नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इंडियन स्टडी के हिंदी यूट्यूब चैनल पर। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में 27 मार्च 2018 की सारी करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस को कवर किया गया है, जो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन दोस्तों, आपको बता दूं, अगर आपने मेरे चैनल इंडियन स्टडी को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं रोजाना स्टडी से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं और पहला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस देश में राष्ट्रीय समोसा सप्ताह मनाए जाने की घोषणा की गई? पहला ऑप्शन से आपका ब्राजील, दूसरा ऑप्शन से आपका कनाडा, तीसरा ऑप्शन से आपका ब्रिटेन और लास्ट ऑप्शन से दोस्तों आपका अमेरिका। तो दोस्तों, आपका सही उत्तर है वो है आपका सी, ब्रिटेन। हाल ही में ब्रिटेन देश में राष्ट्रीय समोसा सप्ताह मनाए जाने की घोषणा की गई। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चीन के सियाचिन बॉर्डर के पास किस स्थान पर 36 किलोमीटर लंबी सड़क बनाई गई है? पहला ऑप्शन से आपका डोकलाम, दूसरा ऑप्शन से आपका कुंसू घाटी, तीसरा ऑप्शन से आपका डोमरांग घाटी और लास्ट ऑप्शन है दोस्तों सक्सगम घाटी। तो दोस्तों, आपका सही उत्तर है वो है आपका डी, सक्सगम घाटी। चीन के सियाचिन बॉर्डर के पास सक्सगम घाटी के पास 36 किलोमीटर लंबी सड़क बनाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। हाल ही में किस कंपनी ने छोटे शहरों को ध्यान में रखते हुए स्थानीय स्तर पर लोगों को अधिकाधिक जानकारियां उपलब्ध कराने के लिए कंटेंट डिलीवरी ऐप लॉन्च किया? पहला ऑप्शन से आपका मोजिला, दूसरा ऑप्शन से आपका इनयूनी, तीसरा ऑप्शन से आपका गूगल और लास्ट ऑप्शन है दोस्तों मॉनिस्टर। तो दोस्तों, आपका सही उत्तर है वो है आपका बी, इनयूनी। हाल ही में इनयूनी कंपनी ने छोटे शहरों को ध्यान में रखते हुए स्थानीय स्तर पर लोगों को अधिकाधिक जानकारियां उपलब्ध कराने के लिए कंटेंट डिलीवरी और ऐप लॉन्च किया। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस स्थान पर का दौरा करके 170 किलोमीटर लंबी 3,473 करोड़ रुपए की अनुमति लागत वाली सड़क परियोजना का शिलान्यास किया? पहला ऑप्शन से आपका चंडीगढ़, दूसरा ऑप्शन से आपका इंदौर, तीसरा ऑप्शन से आपका वाराणसी और लास्ट ऑप्शन है दोस्तों ऊना। तो दोस्तों, आपका सही उत्तर है वो है आपका सी, वाराणसी। हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने वाराणसी स्थान का दौरा करके 170 किलोमीटर लंबी 3,473 करोड़ रुपए की अनुमानित लागत वाली सड़क परियोजना का शिलान्यास किया। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था द्वारा जारी एक घोषणा में कहा गया है कि 2017 में 32.5 गीगा टन कार्बन का उत्सर्जन हुआ? पहला ऑप्शन से आपका अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी, दूसरा ऑप्शन से आपका WHO, तीसरा ऑप्शन से आपका पेटा यूएस और लास्ट ऑप्शन है दोस्तों विश्व बैंक। तो दोस्तों, आपका सही उत्तर है वो है आपका ए, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी संस्था द्वारा जारी एक घोषणा में कहा गया है कि 2017 में 32.5 गीगा टन कार्बन का उत्सर्जन हुआ। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। UIDAI द्वारा आधार नंबर के किस सत्यापन को लागू किए जाने की घोषणा की है? पहला ऑप्शन से आपका फिंगर स्कैन, दूसरा ऑप्शन से आपका हार्ट बीट स्कैन, तीसरा ऑप्शन से आपका आइरिस स्कैन और लास्ट ऑप्शन है दोस्तों फेस ऑथेंटिकेशन। तो दोस्तों, आपका सही उत्तर है वो है आपका डी, फेस ऑथेंटिकेशन। UIDAI द्वारा आधार नंबर के फेस ऑथेंटिकेशन सत्यापन को लागू किए जाने की घोषणा की है। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो NCB की एक रिपोर्ट के मुताबिक देश में पिछले 5 वर्षों में नशीले पदार्थों की जब्ती के मामलों में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? पहला ऑप्शन से आपका 300%, दूसरा ऑप्शन से आपका 200%, तीसरा ऑप्शन से आपका 100% और लास्ट ऑप्शन है दोस्तों 30%। तो दोस्तों, आपका सही उत्तर है वो है आपका ए, 300%। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो NCB की एक रिपोर्ट के अनुसार देश में पिछले 5 वर्षों में नशीले पदार्थों की जब्ती में के मामलों में 300% की वृद्धि हुई है। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रक्षा मामलों की संसदीय समिति ने सरकार से सशस्त्र सेना चिकित्सा महाविद्यालय पुणे से प्रशिक्षण के बाद सैन्य नौकरी छोड़ने वाले डॉक्टरों से कितने करोड़ रुपए की राशि
जमा कराने को कहा है? पहला ऑप्शन से आपका 3 करोड़ रुपए, दूसरा ऑप्शन से आपका 2 करोड़ रुपए, तीसरा ऑप्शन से आपका 8 करोड़ रुपए और लास्ट ऑप्शन है दोस्तों 6 करोड़ रुपए। तो दोस्तों आपका सही उत्तर है वो है आपका बी, 2 करोड़ रुपए। रक्षा मामलों की संसदीय समिति ने सरकार से सशस्त्र सेना चिकित्सा महाविद्यालय से प्रशिक्षण के बाद सैन्य नौकरी छोड़ने वाले डॉक्टर से 2 करोड़ रुपए की राशि जमा करने को कहा है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नासा के परमाणु ऊर्जा से संचालित क्यूरोसिटी रोवर अंतरिक्ष यान ने मंगल ग्रह पर अपने खोज अभियान के कितने दिन पूरे किए हैं? पहला ऑप्शन से आपका 5,000 दिन, दूसरा ऑप्शन से आपका 7,000 दिन, तीसरा ऑप्शन से आपका 2,000 दिन और लास्ट ऑप्शन है दोस्तों 4,000 दिन। तो दोस्तों आपका सही उत्तर है वो है आपका सी, 2,000 दिन। नासा के परमाणु ऊर्जा से संचालित क्यूरोसिटी रोवर अंतरिक्ष यान ने मंगल ग्रह पर अपने 2,000 दिन पूरे किए हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की योजना के तहत किस राज्य में 9 लाख से 2.5 लाख पशुओं को आधार जैसी 12 अंकों की खास पहचान संख्या जारी हुई है? पहला ऑप्शन से आपका मध्य प्रदेश, दूसरा ऑप्शन से आपका बिहार, तीसरा ऑप्शन से आपका झारखंड और लास्ट ऑप्शन है दोस्तों पंजाब। तो दोस्तों आपका सही उत्तर है वो है आपका ए, मध्य प्रदेश। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की योजना के तहत मध्य प्रदेश राज्य में 9 लाख में से 2.5 लाख पशुओं को आधार जैसी 12 अंकों की खास पहचान संख्या जारी हुई है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस देश की वायुसेना ने विवादित दक्षिण चीन सागर और जापानी द्वीपों से गुजरते हुए पश्चिमी प्रांत महासागर में एक और दौर का सैन्याभ्यास किया है? पहला ऑप्शन से आपका रूस, दूसरा ऑप्शन से आपका चीन, तीसरा ऑप्शन से आपका नेपाल और लास्ट ऑप्शन है दोस्तों भारत। तो दोस्तों आपका सही उत्तर है वो है आपका बी, चीन। चीन देश की वायुसेना ने विवादित दक्षिण चीन सागर और जापानी द्वीपों से गुजरते हुए पश्चिमी प्रशांत महासागर में एक और दौर का सैन्याभ्यास किया है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस देश के कोहिनूर न्यूज चैनल ने अपने न्यूज एंकरों की टीम में माविया मालिक नामक ट्रांसजेंडर महिला को शामिल किया है, जिसे देश की पहली ट्रांसजेंडर एंकर बताया जा रहा है? पहला ऑप्शन से आपका पाकिस्तान, दूसरा ऑप्शन से आपका नेपाल, तीसरा ऑप्शन से आपका इराक और लास्ट ऑप्शन है दोस्तों ईरान। तो दोस्तों आपका सही उत्तर है वो है आपका ए, पाकिस्तान। पाकिस्तान देश के कोहिनूर न्यूज़ चैनल ने अपने न्यूज़ एंकरों की टीम में माविया मलिक नामक ट्रांसजेंडर महिला को शामिल किया है, जिसे देश की पहली ट्रांसजेंडर एंकर बताया जा रहा है। ठीक है दोस्तों, फिलहाल आज इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोज़ाना स्टडी से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।